I feel pleasure to invite respected principal sir and Rashna ma'am to please come over here for lead painting before Ma Saraswati. Rashna ma'am, Supinder sir, yes. I also like to invite Supinder sir to please come over here before Ma Saraswati for lead painting. Ah.
and after that you all are supposed to assemble here sharp at 11:30 a.m. In the last 10 minutes you can take your queries in questionnaire session with the principal sir. Now it's the time to introduce our respected resource person, and he is none other than he is our respected principal sir. I want to give some introduction of our respected principal sir. He is a CBSC school principal and mathematics educator, having 32 years of teaching experience, including 10 years of administrative experience. He is born in 1968, basically from Pilibhit, Uttar Pradesh. He started his career in 1990 as PGT Maths from Nainital, worked in Pilibhit also as maths teacher for 22 years, reached up to vice principal then, and he worked also as sub examiner for spot evaluation of class 10th maths continuously for 16 years, from 1995 to 2010 in CBSC New Delhi. In 2012, he compiled and published 4 books of Arne Question Bank and practice paper of Maths and Science, CBSC class 9th and 10th, SA1 and SA2 for students for his coaching institute, Rajiv Classes, Pilibhit. And he became principal in 2012, worked in Sitapur, Chandausi, Saharanpur, UP and Sitarganj, Uttarakhand. Now he presently working as principal here in our school, Saraswati Vihar Secondary School, Saharanpur, Uttar Pradesh. And he is a strict administrator who effectively collaborates with all level of staff members and establish quality relationship with students and parents. Amalgamation of dedication, devotion and hard work. And he is highly focused and committed for excellence. So really we are very much blessed to have you here in our campus. So give a huge round of applause for sir. Now I would like to invite respected principal sir to proceed the seminar. हमने दिन भर घर चलने के बाद कुछ सीखा है जो हमारी पर्सनालिटी को कहीं इंगेज करेगा।
बड़े लोग हैं, मैं उनका आशीर्वाद चाहूंगा। मैं हमारे पीयूष मैम से भाटी मैम सब हमसे बड़े लोग भी हैं यहाँ पे मौजूद, उनका आशीर्वाद मिले मुझे, मैं अपनी बात कह सकूँ। लगभग 2 साल बाद आज ओपन माइक पे हूँ। कोविड पीरियड पूरा चला गया, 1.5 साल चला गया पूरा, हम लोग इंटरेक्शन नहीं कर पाए। वैसे यूजली साल में मैं इस तरह से 2-3-4 बात उसे ना कर ही लेता हूँ, अपने स्कूल में या नहीं बाहर चलो बुला लेते हैं, तो दैट इज़ अ पार्ट ऑफ एजुकेशन, वो नहीं हो पा रहा है, तो रिदम टूटी हुई है। आप समझ सकते हैं उस बात को कि हम लोग एज ए पार्ट बहुत सारा काम करते हैं, लेकिन जब लय में नहीं होते ना, तो एकदम खिलाड़ी खेलता ना तो लगातार खेलता रहता है, उसको बाल बल्ले पर आती रहती है, जब प्रैक्टिस नहीं होती ना तो वो प्रैक्टिस छूट जाती है। तो आज कुछ ऐसा दिन है, कुछ गड़बड़ियाँ हो सकती हैं, मैं पहले माफ़ी मांग लेता हूँ, क्योंकि हम रिदम में नहीं है, मैं खुद मानता हूँ। बात शुरू करता हूँ आज इस टॉपिक से, भी सेशन में लेंगे, कुछ अगले सेशन में लेंगे, धीरे धीरे बातचीत चलती रहेगी। मूल भावना वही है कि हम बच्चों के बारे में, टीचिंग के बारे में बात करें और कुछ अपने आप को एनरिच करें। तो पहला ही टॉपिक आता है सबसे पहले कि हु इज द टीचर, हम टीचर किसको माने। आवाज ऑडिबल है ना, आ रही वहां पे पहुंच रही पीछे तक सर, बहुत डाउट तो नहीं है, तो हम टीचर किसको माने, हु इज द टीचर। पहले दिन किसी टीचर का इंटरव्यू होता है, प्रिंसिपल उसे अपॉइंट करते हैं एंड सिंपली गिव्स अ टाइम टेबल एंड ही टेक्स ओवर द क्लास। उसे टाइम टेबल मिल जाता है और वो क्लास में पढ़ाना शुरू करता है और वो टीचर है। लेकिन क्या आप सब लोग इतने पुराने लोग हैं मानते हैं कि आप उसी दिन टीचर हो जाते हैं। इट टेक्स ए लॉन्ग टू डेवलप अ टीचरशिप। टीचर अपॉइंट होना और टीचर बनना ये एक बड़ी महत्वपूर्ण यात्रा है हर व्यक्ति के जीवन में। जो लोग इसको जितनी जल्दी पूरा कर लेते हैं वो उतने अच्छे टीचर बन जाते हैं। नॉर्मली टेक्स 4 to 6-7 years, मैं ऐसा मानता हूँ। शुरू के 3 साल में तो टीचर अपना सिलेबस नहीं पता होता है, तो इस साल पढ़ाता है, इस साल भूल जाता है, ये टॉपिक में था भी नहीं, फिर से रिकॉल करता है। तो शुरू के 3 साल तो आपको अपना सिलेबस मैनेज करना होता है कि हम जो पढ़ा रहे हैं वो हमारे सिलेबस का हिस्सा है, कमांडिंगली पढ़ा रहे हैं, पिछले साल पढ़ाया था, इस साल फिर पढ़ा रहे हैं, क्या उससे बेहतर पढ़ा रहे हैं, इन चीजों की तरफ हम जाते हैं। तो एक कमांडिंग मिलती है हमें अपने सब्जेक्ट पर। मनुस्मृति हमारी सबसे श्रेष्ठ किताब मानी गई है हिंदू संस्कृति में, उसका मूल थॉट है सा विद्या सा विमुक्ति। बात तो एक ही लाइन की है कि विद्या क्या है, जो मुक्त करे। क्या आप सोचते हैं कि मुक्त होते हैं? एक टीचर जब अपने क्लास में होता है वो बायस नहीं होता, वो स्वतंत्र विचारों के साथ होता है, सारे बंधन से मुक्त, ऐसा नहीं होता। हमारे अपने संस्कार, हमारे अपने बैकग्राउंड, हमारा अपना कल्चर उस पर हावी होता है। सा विद्या चा विमुक्ति सिंपल सा थॉट है, समझना बहुत मुश्किल है। हम मंत्रों में लगे रहते हैं, मैं ब्राह्मण हूं, मैं श्रेष्ठ हूं, मैं शूद्र हूं, मैं निम्न जात से आता हूं, मैं अमीर हूं, बच्चे मेरे सामने क्या है, मैं बहुत गरीब परिवार से आता हूं, बहुत कठिनाइयों में पला बढ़ा हूं। ऐसे थॉट्स साथ लेकर जब आप चलते हैं तो आप एक सही अध्यापक का जीवन नहीं जीते, आप बायस हो जाते हैं। आपकी श्रेष्ठता या आपकी निम्नता या आपको एक शैल में खड़ा कर देती है जो कभी आपको अपना आउटपुट देने नहीं देती। आप पहले मान लेते हैं मैं सिंधी, मैं पंजाबी, मैं ठाकुर, मैं बनिया, डिवाइड कर देते हैं अपने आप को। एक शिक्षक सिर्फ शिक्षक होता है, इससे अधिक कुछ नहीं होता और ना उसे होना चाहिए। शिक्षक जब बंधनों में बंधेगा कभी कार्य ठीक से निष्पादित नहीं हो सकता, वो बंधन में बंध के कार्य कर ही नहीं सकता, उसे सारी क्लास पढ़ानी है। स्कूल में हम यूनिफॉर्म कहते हैं, यूनिफॉर्म का मतलब ही होता है, आज हम लोग सब बैठे ना अलग अलग कपड़ों में, हम कह सकते हैं भाई मेरा कपड़ा 200 रुपए मीटर वाला है, तुम्हारा तो 40 रुपए मीटर है। स्कूल में हम ऐसी बातें नहीं कहते, यूनिफॉर्म रखते हैं सबको, एक जैसी पहन के आनी है, कोई छोटे बड़े का कॉन्सेप्ट नहीं है, कोई अमीर गरीब का कॉन्सेप्ट नहीं है, कोई श्रेष्ठ निम्न का कॉन्सेप्ट नहीं है। जब इस भाव से समभाव रखते हुए, समदृष्टि रखते हुए अपनी बात आगे बढ़ाते हैं, वो एक सही टीचर की अच्छी क्लास होती है, जहां पर हम बच्चों में भेदभाव नहीं करते और अपने मन में कोई भेदभाव लाने नहीं देते अपनी बात कहते वक्त।
जब कभी हम ये बात कहते हैं वो सबके लिए होती है, समान होती है, क्लास में 40 बच्चों के लिए एक जैसी होती है। तो पहले दिन से ही जब क्लास में जाएं, टीचर बने, तो इस भाव को अधिक से अधिक डेवलप करने की कोशिश करें। कितने जल्दी कर लेते हैं यहाँ पे ऊपर होता है। तो विमुक्त होना, बंधनों से मुक्त होना, ये काम शिक्षा करती है। और शिक्षक को सबसे पहले बात समझनी होती है। बहुत समय तक लंबे शिक्षण काल के दौरान भी शिक्षक अपने दायरे से बाहर नहीं निकल पाते। 20 साल 25 साल सर्विस करने के बाद भी वो उन्हीं दायरों में बंधे रहते हैं कि मैं ब्राह्मण हूँ, मैं श्रेष्ठ हूँ, या मैं ऐसा हूँ तो मैं इस तरह से आता हूँ। ये गलत है। आपको सारे बंधन से मुक्त होना पड़ेगा अगर आप वास्तव में एक श्रेष्ठ शिक्षक बनवाना चाहते हैं। टीचर को बुरा नाम बड़ा प्यारा है, मास्टर कहते थे। मास्टर का क्या मतलब होता है? मास्टर तो हम जब बड़े हुए थे बहुत लोगों को मास्टर कहते थे। स्टेशन मास्टर भी स्टेशन मास्टर कहलाता था। कपड़े सिलाने जाते थे, अब तो आजकल रेडीमेड गारमेंट से जमाना है, टेलर मास्टर कहते थे उसको। डांस टीचर से सीखने जाते थे, डांस मास्टर कहते थे। तो बड़े मास्टर क्या है, मास्टर क्या शब्द है? द मास्टर, द वन हु इज मास्टर इन द सब्जेक्ट इन हिज आर्ट। टेलर मास्टर को पता होता है कपड़े कैसे सिलने हैं, हर टेलर मास्टर को पता है। लेकिन अच्छा टेलर मास्टर कौन है? जो आपकी बॉडी के हिसाब से आपके कपड़े सिल सके। एक पतला आदमी कपड़े सिलाने जाता है, उसी कटिंग सीधी करता है। एक मोटा आदमी से पेट निकला हुआ है, क्या उसी कटिंग भी उसी तरह से होगी? वो फिट नहीं आएगा उसको, उसका पेट का आकार अलग दिखेगा। तो क्या करता है, साइड से और जगह लेके काटता है कपड़े। What is the meaning behind that? Individual होना। टेलर मास्टर सबका है, लेकिन वो व्यक्तिगत हो जाता है जब आपके साथ बात करता है। अपने ऊपर लागू करो इसको। क्लास में हर बच्चा, हमने बात कही अभी थोड़ी देर पहले कि 40 बच्चों के लिए हम एक हैं, एक समान है। लेकिन जब इंडिविजुअल ट्रीटमेंट देते हैं तो हर बच्चे की प्रॉब्लम अलग अलग होती है। उसका आकार एक जैसा नहीं, उसकी सोच एक जैसी नहीं है, उसका बिहेवियर, व्यवहार, बातचीत, घर परिवार परिवेश एक जैसा नहीं। टेलर मास्टर अच्छा मास्टर कब है? जब वो इंडिविजुअल सपोर्ट के साथ काम करता है। टीचर अच्छा टीचर कब हो सकता है? जब वो क्लास में बच्चे के साथ इंडिविजुअल सपोर्ट के साथ। स्टेशन मास्टर बड़ा प्यारा शब्द है। Have you ever mind that? What is the difference between a school master and station master? Station master minds the train, but a school master trains the mind. मास्टर दोनों है। उसको अपनी आती जाती सारी ट्रेन का हिसाब रखना होता है। ऐसे ही स्कूल टीचर को भी अपने आते जाते सारे बच्चों का हिसाब रखना होता है। कितने बच्चे गए, कितने आए, कौन है क्लास में, कौन नहीं है, किसको आना है, किसको जाना है, कौन सा पीरियड खत्म हुआ, अब कहाँ पढ़ाना है। जैसे वो अपना शेड्यूल चलाते हैं वैसे ही स्कूल टीचर भी अपना शेड्यूल चलाते हैं। मास्टर फिर से कह रहा हूँ, बहुत प्यारा शब्द है, पुराने शब्द बहुत प्यारे हैं। मैं मैथ्स पढ़ाता था, इंग्लिश में ही पढ़ाने को मिला, लेकिन जब कभी आगे अपना लिखना शुरू किया, अपने विचार बनने शुरू हुए, तो पाया कि हिंदी बड़ी समर्थ भाषा है। हमने एक विद्वता के चक्कर में हमने मान लिया था पर्सन हु स्पीकिंग इज अ क्वालिटी ऑफ विजडम, ऐसा बिल्कुल नहीं। सिंपली एक्सप्रेशन ऑफ थॉट्स इज, विचारों को किसी भी भाषा में प्रस्तुत कर सकते हैं, चाहे वो हिंदी हो, इंग्लिश हो, संस्कृत, मराठी, कुछ भी भाषा, उसके विचारों का कहलाता है। विचारों की श्रेष्ठता भाषा पर निर्भर नहीं होती। विचार तो किसी भाषा में आएंगे, किसी भाषा में कह जाएंगे, उनके लिए इंग्लिश और हिंदी का होना जरूरी होना है। लेकिन हमने ऐसा मान लिया, हम ऐसा मानते हैं कि जो अंग्रेजी में बोल रहे हैं बहुत श्रेष्ठ लोग हैं, बहुत अच्छे लोग, ऐसा बिल्कुल नहीं। तो मास्टर, फिर वही बात आ रही है कि मास्टर कहां से हम डेवलप करें, उसको मास्टरशिप कैसे आया हमारे पास। तो पर्सन हु इज मास्टर इन सब्जेक्ट, अगर हम मैथ्स टीचर अपॉइंट हुए हैं क्लास 1-5 में एज ए पीआरटी, तो हमें उतने एरिया पर कमांडिंग पोजीशन लेनी होगी, हम तभी मास्टर कहला पाएंगे अच्छे। तो मास्टर होने का पहला सब्जेक्ट यही है कि भाई अपने एरिया में कमांडिंग बन जाओ, जो एरिया हमको दिया गया है
उसमें अच्छे से मास्टरी हासिल करो, कंप्लीट हो। और ये कंप्लीशन कब आता है, जब आप एक ही थॉट को, एक ही चीज को पूरी एनर्जी से, पूरी ऊर्जा से बार बार हर साल अच्छे मन से पढ़ा रहे होते हैं, तो आपको थॉट्स याद हो जाते हैं। मैं टेबल कहता हूँ, क्लास में टीचर एक बार पढ़ाता है, बच्चा एक बार पढ़ता है, बच्चा एक बार पढ़ के बंद हो जाता है। जो हमारे सीनियर टीचर है वो समझते हैं मेरी बात को, उन्हें घर जाके 3 बैच और पढ़ाने होते हैं ट्यूशन के। तो जब एक ही टीचर एक सेक्शन में पढ़ा रहा है, फिर 2 सेक्शन में और भी पढ़ा रहा है, मान लो घर पर 2 बैच पढ़ा रहा है, एक टीचर एक क्वेश्चन को दिन में कितनी बार सॉल्व करता है, 5-6 बार कर रहा है ना, ज्यादा कौन सीखेगा, बच्चा या टीचर? टीचर से। जब इस ऊर्जा के साथ, इस मन मस्तिष्क के साथ हम काम करते हैं, आप कमांडिंग बढ़ती चली जाती है, आप तेजी से मास्टरशिप की तरफ बढ़ते चले जाते। तो बी द मास्टर ऑफ योर सेल्फ फर्स्ट, टीचर शुड बी मास्टर ऑफ हिज ऑर हर सेल्फ। जितनी जल्दी हासिल करें, अभी हम लोग उसी में बात कर रहे हैं कि टीचर अपॉइंट हो गए हम और हम टीचरशिप की तरफ बढ़ रहे हैं, अभी उस पर बातचीत चल रही है। फाइंड मोर देन वन मेथड। कई बार टीचर्स बोलते हैं क्लास में कि मैंने पढ़ाया है यही सही है, एजुकेशन में इससे ज्यादा गलत बात कोई हो नहीं सकती, मैंने पढ़ाया मेरा मेथड गलत है। बहुत सारे स्कूलों में सेक्शन वाइज कॉपी चेंज करवा देते हैं टीचर्स की, अगर 2 टीचर मैथ्स पढ़ा रहे हैं, एक ए में एक बी में, तो कॉपी चेंज कर देते हैं, तो इसलिए चेंज कर देते हैं ताकि वो जाने एक दूसरे के बारे में, जो एक्चुअली है क्या हमारे सिस्टम में। हम स्टाफ रूम में जब भी बैठेंगे हम हमेशा फालतू की बातें करेंगे, हम बात करेंगे, कल सीरियल देखा था उसमें 3.5 रुपये अच्छी, हम कभी बात नहीं करेंगे कल चैप्टर पढ़ाया था उससे क्वेश्चन नंबर 10 कैसा है, आपने कैसे कराया बताओ जरा मुझे, कि नेवर टॉक अबाउट दैट। एक ही सब्जेक्ट के 2 टीचर साथ बैठे हों, गारंटी करता हूँ 99% वो अपने सब्जेक्ट की बात नहीं करते, जबकि उन्हें कर दीजिए। हम हमेशा एक दूसरे से सीखते हैं। मेरे व्यक्तित्व में आपको जो भी अच्छाइयां दिखाई पड़ती हैं, अगर थोड़ी बहुत, तो मेरे साथी लोगों की कृपा है मुझे। बार बार बोलता हूँ, ब्लेस्ड नाउ, मैंने बहुत बेहतरीन लोगों के साथ काम किया, उनकी परेशानियां हैं मुझे, वो सीखना होता है, कोई बताया नहीं था, अंदर से आता है कि मेरे सीनियर टीचर है, मैं उनके साथ बैठा हूँ, मैं कुछ सीखूँ इनसे, इन्होंने कैसे किया, बच्चे इनके कैसे सेटिस्फाइड होते हैं, मेरी क्लास में क्यों नहीं होते, इनकी क्लास में शोर नहीं बचता, मेरी क्लास में क्यों बचता। जब बेटरमेंट की तरफ देखेंगे, अच्छी बातों की तरफ देखेंगे, सॉल्यूशंस अपने आप मिलते चले जाएंगे। तो एक्सचेंज ऑफ कॉपीज एक बहुत अच्छा थॉट है, इसको हर स्कूल लागू होना चाहिए। भारत सर हम लोग करते हैं क्या ऐसा? करते हैं, एक बहुत अच्छी बात है, इसको सेक्शन वाइज भी लागू करिए, आप कुछ नंबर वाइज लागू करते हैं शायद, ऐसा मैं जानकारी में आया था, पूरा पूरा सेक्शन दे दीजिए आप, ए वाला बी को, बी वाला सी को, सी वाला डी को, ऐसे डी वाला फिर ए को, ऐसे साइक्लिक ऑर्डर में आ जाए, ठीक है। बच्चे कम है ज्यादा है वो अलग विषय, ये भी होता है अच्छा टीचर्स में, कई बार मैं बात बोलता हूँ मुझे अपनी बात याद आ जाती है। हमारे पास 2 सेक्शन थे बिल्डिंग्स, बहुत सारे लोग एक्सपेंड नहीं करते, जिनका बिल्डिंग बन गया है वो चाहते हैं नए सेक्शन में, बच्चे ज्यादा आ रहे हैं तो एडमिशन लेट हो, मेरी क्लास में 64 बच्चे थे मुझे यार एक सेक्शन, तो मैथ्स की कॉपी चेक करना बहुत मुश्किल होता है, मैथ्स अच्छा समझते हैं, बच्चे के भले ही 20 नंबर ना आए जैसे 30 पेज लगा रखे हैं कॉपी में गारंटी है, चेक करने के बाद नंबर उसके 20 भले हैं लेकिन 30 पेज लिखे होंगे उसने, पक्की बात है। तो 64 कॉपीज 30 पेजेस बहुत बड़ा क्राइटेरिया होता है, खैर उस पर नहीं ज्यादा मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ कि एक्सचेंज ऑफ कॉपीज होना चाहिए और टीचर्स को इसमें कोई एतराज नहीं होना चाहिए, सीखना चाहिए। जैसे मैं अगर अपनी बात करूँ एज ए टीचर, तो भी मैंने बताया मेरे इंटरव्यू में कि 95 में फर्स्ट टाइम वाज अपॉइंटेड एज एग्जाम में सीबीएसई क्लास 10, पीलीभीत से बरेली आते थे हम लोग, पीलीभीत छोटी जगह है वहाँ सेंटर नहीं होते थे सीबीएसई के, बरेली में नोडल होते, मैं अपना सारा काम छोड़ के आया, सीखा मैं, मुझे बहुत कुछ सीखने, मुझे लगता था किसी चीज़ के मुझे एक ही मेथड या 2 मेथड आते हैं, जब कॉपी पता नहीं कहाँ कहाँ से आती है एक्सचेंज कर देते हैं, देहरादून कॉपी वहाँ भेज दी, पीलीभीत पीलीभीत वाली यहाँ भेज दी, ऐसे भी कर देते हैं, तो दूसरे टीचर कैसे पढ़ा रहे हैं। मैं जिस क्वेश्चन को जैसे पढ़ा रहा हूँ, क्या दुनिया में वही एक श्रेष्ठ मेथड है? नहीं,
दूसरे लोग भी आपसे बेहतर पढ़ा रहे हैं, इस अप्रोच के साथ काम करिए। तो मुझे जब वहां वेरियस लोगों की कॉपी चेक करने को मिली तो मैंने पाया कि सम बेटर मेथड्स आर आल्सो देयर। मैं जिस क्वेश्चन को 15 स्टेप में कर रहा हूँ वही टीचर उसको अगर 10 स्टेप में पढ़ा रहा है तो श्रेष्ठ है मुझसे। मेरी भी उम्र क्या है, मेरे तो सारी जिंदगी पढ़ी सीखने में। तो वहां पर मैं अपने सीनियर से बात की, जब मैंने 95 में वो सेंटर ज्वाइन किया था, अभी उसमें से 2 मित्र मेरे साथ हैं, एम एस सिद्दीकी जी हैं, बरेली के लिए से रिटायर्ड हैं, अभी मेरे फ्रेंड लिस्ट में है फेसबुक पे, वो मेरे सीनियर थे, अभी भी उनसे बातचीत होती रहती है। मैं जूनियर मोस्ट था उस समय, बहुत कुछ सीखने को मिला उनसे, बहुत सारी बातें। तो जब दूसरे मेथड्स को भी हम पढ़ते हैं सब्जेक्ट पे हमारी कमांड बढ़ती है। तो एक्सचेंज ऑफ कॉपीज भी जरूरी है, क्योंकि हम ये ना कह सकें कि मेरा मेथड ही श्रेष्ठ है। हम बच्चे पे चिल्लाते हैं तुमने ऐसे नहीं किया, तुमने मेरे मेथड से क्यों नहीं किया। भाई दुनिया का कोई मेथड आपका नहीं है, सारे मैथमेटिक्स के मेथड हैं, सारे सब्जेक्ट के मेथड हैं। आपका तो कोई कॉपीराइट नहीं है कि आपने खोज कर दिया था और उसमें सी लिखवा लिया, कॉपीराइट हो गया ये राजीव शुक्ला जी का, बस यही मेथड है, बिल्कुल ऐसा नहीं। इस आइडियोलॉजी से बचे। आपको श्रेष्ठ साबित करने के लिए पूरा जिंदगी पड़ेगी आपकी, बच्चों के सामने आप श्रेष्ठ होंगे करने की जरूरत नहीं, हो जाएंगे। इस शब्द को कहना बंद करिए कि तुमने मेरे मेथड से, जो डिसीजन है उसका आउटपुट ये है। फाइंड मोर देन वन मेथड। कभी किसी क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं अगर आपको एक ही मेथड आता है तो तलाश में लगे रहिए जब तक आपको सब दूसरा तीसरा मेथड ना मिले। ये आपको इंगेज करेगा, इसलिए इंगेज करेगा क्योंकि कई बार जब हम क्लास में इंटरेक्शन कर रहे होते हैं बच्चों से और बच्चा हाथ उठा के मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ, बच्चा हाथ उठा रहा है तो मैं उससे कहता हूँ कि तुम्हें इसमें ये स्टेप समझ नहीं आ रहा। बच्चा कहता है सर मैंने तो पूछा ही नहीं, आपको कैसे पता। मेरे साथ होता था ऐसा, अच्छा कहता सर मैंने तो पूछा ही नहीं, आपको कैसे पता कि मैं यही पूछने वाला हूँ। मैंने कहा नहीं मुझे पता है कि क्वेश्चन और मेथड से भी होता है, तुमने ऐसे किया होगा ऐसे। हाँ सर मैंने ऐसे किया। तो ये आप कमांड पढ़ाएगा, वरना मोस्टली क्या होता है क्लास में जब हम पढ़ा रहे होते हैं कोई बच्चा हमें बीच में टोक देता है तो लगता है ये नहीं हमारे अहंकार की चोट है, हम नाराज हो जाते हैं बहुत जल्दी। शिक्षक सर्वाधिक अहंकारी व्यक्ति होते हैं पूरे समाज में, मैंने कहा था शुरू में खराब बातें सुननी पड़ेगी ना, एडल्ट्री मैं ऐसे ही शूट करता हूं। शिक्षक सर्वाधिक अहंकारी व्यक्ति होते हैं पूरे समाज के, बड़े जल्दी वो का हर्ट हो जाता है। मैंने कहा पागल क्यों इतना भाई, मुझे जब भी समझ आई जीवन की मैंने अहंकार को जाने दिया। मैंने कहा बस एक चीज अपने पास रखनी है, बाकी सब कुछ रखना अपने पास, सारी श्रेष्ठ चीजें अपने पास रखनी है, अहंकार की रखना है। अहंकार एक ऐसा गुण है जो आपके दसों गुणों पे भारी पड़ सकता है। शिक्षक की जिंदगी में अगर दो चीजें निकाल दे शिक्षक तो श्रेष्ठता बड़ी जल्दी प्राप्त कर लेते हैं। एक एंगर मैनेजमेंट सीख लें, एक गुस्सा कंट्रोल करना सीख लें टीचर, और एक अहंकार से दूर चले जाए तो बहुत जल्दी अगर आप 10 साल में श्रेष्ठ बनने होंगे आप 5 साल में बन जाए। आप इन दो गलतियों की सजा बहुत चुकाते हैं जो शायद आपको अपर टीचिंग करके खत्म हो जाता है, तब तक आप एहसास नहीं कर पाते कि शायद मेरी ये गलतियां मुझे आगे नहीं बढ़ने दे रही। आगे बात करेंगे, अभी का टॉपिक क्या था कि फाइंड मोर देन वन मेथड। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है टीचर्स, ध्यान रखें इस बात को। किसी भी सब्जेक्ट में पढ़ा रहे हूं हमेशा किसी प्रॉब्लम के लिए एक से ज्यादा मेथड फाइंड आउट करने की कोशिश करें। दूसरी बात यही माने कि कोई मेथड आपका नहीं है, वो सारे मेथड सब्जेक्ट के हैं, मैथमेटिक्स के हैं, इंग्लिश के हैं, सोशल के। सोशल में बहुत सारे टीचर्स हैं, मेरा इंटरेक्शन होता है, दे हैव फाइंड आउट मल्टीपल मेथड्स, उन्होंने अपने कुछ शॉर्टकट्स सूत्र बना लिए हैं और बड़ी जल्दी मुझे याद करवा देते हैं। राजधानी याद करनी है तुम ये लाइन याद कर लो, पढ़ से आओ, प्रदेश के नाम याद करने हैं ये वाला फॉर्मूला लगा लो ऐसे आओ। तो मल्टीपल फॉर्मूले बना रखे टीचर्स ने, मैथ्स में तो बनाते हैं, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाते हैं, क्या बोलते हैं पंडित बद्री प्रसाद आदि हरि बोल रहे हैं ऐसा सिखाते हैं, साइंस डेटा को आसानी से याद बड़ी आसानी से याद हो जाते हैं। तो इन पर काम करें, ये चीजें बच्चों को रिलेट करती है जल्दी से। इतनी सारी बातें होने के बाद बहुत सारे लोग टीचर्स बनते हैं, हर साल आते हैं। स्टिल आई बिलीव इन दैट ए गुड टीचर इज ए स्केयर कमोडिटी।
अच्छे टीचर्स का अभी भी बहुत अभाव है, नितान दबाव, अच्छे टीचर नहीं मिलते। मैंने बताया ना टीचर बनना और अच्छे टीचर बनना, भाई अंतर उसी में बात हो रही है। अच्छे टीचर्स नहीं मिलते समाज में कुछ भी करने के लिए, लाइवलीहुड लेने के लिए हमें जीवन यापन करना है, कुछ नाम नहीं मिला जीवन में, चलो टीचर बन जाते। ये सोच आपकी अगली जनरेशन को खराब कर देती है। हम एक अलग तरह के बिजनेस में हैं, हम स्कूल बिजनेस में हैं, मानते हैं, लेकिन ये एक ऐसा बिजनेस है जो मॉरल्स और एथिक्स से जुड़ा हुआ है, जो किसी दूसरे बिजनेस में नहीं है। एक कोई व्यवसायी दूसरा व्यवसाय करता है, उसका एकमात्र ध्येय पैसा कमाना होता है। अगर मैंने दुकान खोली है तो मेरा एकमात्र ध्येय क्या है, मुझे वहां से तो पैसे कमाने। मैंने कोई रेस्टोरेंट खोला हुआ है, मेरा ध्येय क्या है, मुझे यहां से तो पैसे कमाने। क्या टीचर भी हम इसी आइडियोलॉजी के साथ बनेंगे, भाई कुछ और काम धाम कर दो, तुम्हें टीचर बनने की जरूरत नहीं है। तो गुड टीचर इज स्टिल ए स्केयर कमोडिटी, अभी भी अच्छे टीचर्स नहीं मिलते हैं। एनसीईआरटी कहता है, सीबीएसई कहता है, सारे लोग कहते हैं, आपका गवर्नमेंट का डाटा है। आप बच्चों से बात करिए, आपके 12th पास बच्चे हैं, आप समाज का हिस्सा हैं, जाते हैं लोगों के पास, मिलते हैं, बैठते हैं, पूछिए उनमें से कितने लोग टीचर बनना चाहते हैं, नहीं बनना चाहते। अपनी पसंद का काम चुनिए, आपको जीवन भर काम नहीं करना पड़ेगा। मैं नहीं कह रहा हूं कि किसी विद्वान पुरुष का कहना है, अभी पढ़ा था मैंने थोड़ी पहले, अपनी पसंद का काम चुनिए, आपको जीवन में एक भी दिन काम नहीं करना पड़ेगा। मैं सीतापुर में था, प्रिंसिपल ज्वाइन किया मैंने, 2 बजे टीचर्स हमारे गर्मी में बेहाल निकलते थे पढ़ाते हुए, मैं स्टिल स्माइलिंग फेस के साथ गेट पर खड़ा होता था कई बार बच्चों के साथ। मुझसे पूछते सर आप थकते नहीं, आप सुबह हमसे पहले आ जाते हैं, बाद में देर तक जाते हैं, राउंड पे भी आते हैं, बात भी करते हैं, पेरेंट्स भी बात करते हैं, हम लोगों से बातें सुनते हैं, बच्चे भी आते हैं आपके पास, आप थकते नहीं? मैंने कहा क्यों, मैंने मुझे अपने काम से प्यार, मुझे सिवाय स्कूल के टीचर्स के बच्चों के कुछ कोई भी चीज समझ नहीं आता। मुझे सपने भी स्कूल का, रात में आंख खुल जाती है तो जो प्रॉब्लम चल रही थी दिमाग में वही चल रहा हूं। मुझे नहीं पता ऐसा क्यों है, मगर ऐसा है, मैं सिर्फ ये बता रहा हूं ऐसा क्यों है मुझे नहीं पता। आई एम ए बॉर्न टीचर, मैंने होश संभाला, घर में पिताजी ट्यूशन पढ़ाते होते थे, कम कसम की आवाज आ गई, उनका आधा सिलेबस 9th-10th का आधा सिलेबस तो मुझे ऐसे याद हो गया था क्लास 8 तक आते आते। टीचर्स तो बहुत लाउड बोलते ना, अच्छे टीचर उनकी आवाज तो 2-3 कमरे तक जरूर सुनाई पड़ती, मुझे भी मेरे टीचर बताने आते थे भाई शुभ धीरे हो जाओ पढ़ा रहे हैं उनके पास। कहने का मतलब सिर्फ ये है कि टीचर से अच्छे टीचर की यात्रा जितनी जल्दी हो सके पूरा करिए। अच्छे टीचर कहने शिक्षक मूर्तिकार होता है, मूर्तिकार होता है। मान लेते हैं तो एक मूर्तिकार क्या काम करता है, कोई पत्थर उठाता है उसको मूर्ति का आकार देना शुरू करता है, तो क्या वो मूर्ति बनाता है, पूछ रहा हूं, या फालतू पत्थर हटा देता है, मतलब किसने मूर्ति बनाई या चोट करके छेने हथौड़े से फालतू चीजें हटा दी उसमें से, तो उसमें के अंदर से मूर्ति निकल आती है। थॉट पकड़िए, आपका यही काम, बच्चे जो हैं वो बिल्कुल पत्थर हैं। अच्छे टीचर का काम क्या है, उसको एक शेप देना, उसका मूर्ति का आकार देना। तो मूर्तिकार हम कब बनेंगे, जब फालतू पत्थर हटाएंगे, ना कि मूर्ति बनाएंगे। मूर्ति तो बनी हुई है, बीज तो बच्चा है, उसे कैसा पेड़ बनना है, जो उसी क्षमता है वो बनेगा, उसे कोई रोक नहीं पाएगा। बीज ऑलरेडी आ चुका है, डेवलप कैसे होना है ये काम आपका है। आप उसको खाद पानी टाइम पे देते हैं, उसको नर्चर करते हैं, उसकी सेवा शुश्रूषा करते हैं, वो बढ़ेगा खिलेगा। आप खींच के लंबा करेंगे तो टूट जाएगा। हम लोग सारे लोग आजकल नई पेरेंटिंग में यही कर रहे हैं, जो नए पेरेंट्स हैं ना हमारे, एडमिशन कराने आती है नई नई मम्मी हमारे पास, तो बच्चों को सब कैट पैट रेड चाहती, सब बोलते हैं एबीसीडी तो छोड़ो, चाहती है कैट पैट रेड बोल के बताया सर। मैंने कहा भाई, मैंने कहा सब आप ही पढ़ा लोगे, फिर हमारे टीचर क्या पढ़ाएगा, एबीसी छोटा 1-2-3 सब आपने पढ़ा लिया तो
इसको स्कूल भेजने की जरूरत क्या है, नर्सरी में क्या पढ़ेगा ये, नर्सरी का तो सिलेबस यही है। लेकिन जो नए पेरेंट्स हैं वो चाहते हैं कि उनका बच्चा कहीं किसी से कमतर साबित ना हो जाए, सारा काम करने को तैयार। टीचर को टीचर का काम करने दीजिए। मैंने बताया आपको कि मूर्ति छुपी हुई है पत्थर में, बनानी नहीं। हम गलती ये करते हैं बेसिक क्लास में, हम बच्चे को बनाना चाहते हैं ऐसा अपने जैसे। क्यों? गेंदे में गेंदे जैसी खुशबू है, गुलाब में गुलाब जैसी। क्यों गेंदे को गुलाब, गुलाब को गेंदा बनाने को तुले हुए हो? बनने दो ना उसको, तो जैसा है आ चुका दुनिया में, जो क्षमता उसकी है वो करेगा। आपका काम सिर्फ उसको सराउंडिंग्स उसकी अच्छे से करना है। अगर आपने एक पेड़ लगाया हुआ है तो अगर गुलाब का पेड़ लगाया हुआ है तो गुलाब ही उगेगा, ये बात पक्की है। आपका काम क्या है? आपका काम उसकी मिट्टी सही करना है, उसकी निराई गुड़ाई, समय पर पानी देना, धूप हवा पानी ये सब मिलता रहे उसको। टीचर का काम ये है, टीचर का काम उसकी प्रगति बदलना नहीं। हम सब लोग गुलाब को गेंदा बनाने को तुले हुए और गेंदे को गुलाब बना, मत करिए काम। आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्लास में दूर हो जाएंगी इन्हीं बात से। बच्चे बहुत प्रतिभाशाली होते हैं, हम पहचान नहीं पाते। प्रतिभावान होना दुर्लभ है, प्रतिभा की पहचान दुर्लभतम, रेयरेस्ट है। ये बात हम पे भी लागू होती है, आप पे भी लागू होती है। टीचर भी बहुत प्रतिभाशाली होते हैं, प्रतिभावान होना दुर्लभ है, सारे लोग नहीं होते। प्रतिभा की पहचान दुर्लभतम, आपके हेड, आपके आपके कोऑर्डिनेटर्स, आपके प्रिंसिपल आपको प्रतिभा को पहचाने और आपको उस काम पे लगाए तो बेहतर आउटपुट मिलेगा। ऐसे ही बच्चों के केस में, बच्चों से हमें उनकी प्रतिभा पहचाननी होती है कि कौन सा बच्चा किस जगह पे अच्छा है। आई स्ट्रांगली बिलीव इन दैट ईश्वर ने बच्चों को बनाया है, उन्हें भेजा है संसार में, सबको कुछ ना कुछ बेहतर दिया। मैं ऐसा टीचर एक बार आते हैं मेरी क्लास में, कहते हैं सर ये किसी काम का नहीं है बच्चा, इसको निकाल दो सर बाहर पे, बाहर भेज दो, किसी बढ़ा दो, बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है। इतना गुस्से में आते हैं कई बार मेरे पास बच्चों को लेकर। मैं उनको समझाता हूँ, बच्चे को भेज देता हूँ समझा के, टीचर से कहता हूँ कि संसार में कोई ऐसा बच्चा ही नहीं है जिसके अंदर कुछ अच्छा ना हो। सकता है वो बच्चा लिखने में अच्छा नहीं है ना, आपकी कॉपी अच्छे से नहीं लिखता, नंबर नहीं आते उसके, आपको परेशानी यहाँ है, आपने हिंदी पढ़ाई उसे नहीं पढ़ा, फेल हो गया, आप कुछ शायद पढ़ता नहीं, मैंने इतनी बार पढ़ाया क्लास, तो उनका ईगो हर्ट होता ना कि मैंने इतनी बार पढ़ाया फिर भी नहीं पढ़ता। उनको इससे शिकायत नहीं, पढ़ता नहीं है, शिकायत यहाँ ही मैंने इतनी बार पढ़ाया तब भी नहीं पढ़ता, ठीक है मान लिया नहीं पढ़ता, हिंदी नहीं आती, हो सकता है इंग्लिश में अच्छा हो, ट्राई करो भाई दूसरे टीचर से पूछो, इंग्लिश में नहीं आती, हो सकता है मैथ्स का कंपोनेंट अच्छा हो उसका, मैथ्स अच्छे से जानता हूँ, मैथ्स में नहीं आता अच्छे से, मान लिया ठीक है सब में फेल हो गया। अब बाकी चीजें भी तो होती है स्कूल में, कभी एथलेटिक्स में दबा के देखो उसको, हो सकता है सबसे तेज आपका एथलीट हो, कभी डिबेट में बुलाओ उसको, हो सकता है वो डिबेट अच्छी करता हो, कभी स्टेज पे बुलाओ उसको, उसका गाना अच्छा करता हो, उसका डांस अच्छा करता हो। लेकिन मैं ये मानने को बिल्कुल तैयार नहीं हूं कि किसी बच्चे में कोई नैसर्गिक प्रतिभा नहीं होती, होती है, आपको तलाश करनी है। तो प्रतिभावान होना और प्रतिभा की पहचान होना ये दो अलग अलग बात है। हर टीचर के अंदर इक्वालिटी होनी चाहिए कि वो अपने क्लास में बच्चों की प्रतिभा को पहचाने और उन्हें उचित मार्गदर्शन देके काम पे लगाए। जो पढ़ने में अच्छे हैं उनको पढ़ाई में लगाओ, जो खिलाड़ी में अच्छे हैं उनको खिलाड़ी में लगाओ, कोई इशू नहीं है भाई। एक बच्चा जो स्कूल के लिए मेडल जीत के लाता है कहीं सिटी लेवल पे, सीबीएसई लेवल पे, किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाके, वो स्कूल को गौरवान्वित करता है, वो आपको गौरव के क्षण देता है। जब अखबार में आता ना कि सरस्वती व्यास यूनिवर्सिटी स्कूल का बच्चा फर्स्ट, आप रिलेट करते हैं उससे, कहीं ना कहीं आप थोड़ा चौड़े हो जाते हैं, मेरा स्कूल मेरा बच्चा, वो क्षण आपको सारे बच्चे दे सकते हैं, बशर्ते ही आप उन बच्चों में ये कॉन्फिडेंस पैदा करें कि यू आर गुड एट समथिंग, आप इस चीज में अच्छे हो। ये कॉन्फिडेंस आपको देना होता है। क्लास में जाते हैं कई बार टीचर, मैं देखता हूं ऐसे प्रिंसिपल पार्ट किया, टीचर पार्ट भी देखा मैंने, बहुत सारे बच्चे
अपने टीचर का वेट कर रहे हैं। अच्छा ये वाली क्लास है, शेरवी सर की क्लास है, वो आएंगे भी बहुत अच्छा पढ़ाएंगे, ये वेटिंग कर रहे हैं। और कुछ के लिए क्या होता है, अच्छा इनकी फिर आगे उनका दूसरा ग्रेड भी आज ऐसा क्यों है? फील एंथुजियास्टिक, टीचिंग उत्साह से भरा हुआ काम। जैसे मैंने अभी थोड़ी देर बोला मैं थकता नहीं, जैसे मैंने बात की, ठीक है, मैंने बोलना शुरू किया, आप ये 2-10 में भी इसी मोड में देखेंगे, अभी आज बहुत सारी बातें होनी है, आप देखेंगे इसी मोड से बात हो रही होगी, मैं खत्म करूंगा तब भी। तो जब आप एंथुजियास्टिक उत्साह से भरे होते हैं, लवरेज होते हैं, आपको लगता है मुझे आज बच्चों के पास जाना है, कुछ बेहतर पढ़ाना है, बच्चों को भी लगता है कि आज राजीव सर आएंगे कुछ बहुत अच्छा पढ़ाने वाले हैं, वेट कर रहे होते हैं, ये रिलेशनशिप बिल्डअप करनी होती है हर टीचर को अपनी क्लास में बच्चों के साथ, बच्चे तभी सीखते हैं। कहने का मतलब सिर्फ ये है कि जब बच्चे लेने को तैयार होते हैं आप तब दीजिए। एक अच्छा टीचर कभी क्लास में जाके अपनी बात शुरू नहीं करता, पढ़ाना शुरू नहीं करता, वो हमेशा बच्चों से पूछता है, हाँ भाई कल क्या पढ़ा रहे हो, कल किस एक्सरसाइज में कौन सा क्वेश्चन कराया था, बच्चे बताते क्या पढ़ा रहे हो, अच्छा अच्छा मैंने क्वेश्चन पढ़ा, ठीक है बेटा हम लोग आज आगे सीखते हैं, तुमने काम किया दिखाओ अपनी कॉपी। वो हर टीचर का अपना तरीका होता है, तो उसको कहते हैं एक खेत तैयार करना, मिट्टी तैयार करना। फसल तुरंत नहीं बो दी जाती है, किसी भी खेत में फसल बो देंगे तो फसल अच्छी हो जाएगी ना, पहले खेत तैयार करना पड़ता है, मिट्टी तैयार करनी। तो अच्छे टीचर का काम ये भी है, अपनी तो क्लास में कुछ सिखाने से पहले हमको इस मूड में तैयार तो करें कि वो सीखने के लिए तैयार है। तो ये सारी बातें अगर आप पूरी कर देते हैं, यहाँ तक आ जाते हैं, तो फिर आप एक अच्छे टीचर की यात्रा पूरी कर देते हैं। तो पहला क्वेश्चन वही था, हु इज अ टीचर, तो इतनी सारी बातों पर फिर से गौर करना, इसमें क्या क्या बताया, हु इज अ गुड टीचर, क्या क्या होना चाहिए। एक तो आपको बंधन से मुक्त होना चाहिए, आप कभी किसी इज्म में नहीं फंसे, मैं हिंदुइज्म जैनिज्म है हम ये करें, इससे बाहर निकलना है। मास्टर बनना है सब्जेक्ट, जो सब्जेक्ट आप पढ़ा रहे हैं उसमें 100% कमांड चाहिए आप। फाइंड मोर देन वन मेथड, एक प्रॉब्लम के लिए एक से ज्यादा इससे तलाशी, कोई मेथड आपका नहीं है। शिक्षक मूर्तिकार की तरह है, लेकिन मूर्तिकार करता क्या है, वो फालतू मिट्टी हटाता है, इस पे काम करिए। बच्चे को हमें गुलाब को गेंदा, गेंदा को गुलाब नहीं बनाना है, उसकी फालतू मिट्टी हटानी है, इस पे काम करिए। और प्रतिभाशाली होना बच्चों का, वो पहचानना है, प्रतिभा की पहचान कर दिया तब बच्चों को हम आगे ला पाएंगे। और मैंने कहा ऐसा कि कोई बच्चा ऐसा नहीं है जिसके अंदर कोई ना कोई प्रतिभा नहीं हो, ईश्वर ने उसको प्रतिभाशाली ना बनाया, ऐसा बिल्कुल नहीं। लास्ट में मैंने कहा फील इंटरेस्टिंग, उत्साह से भरे, ये टीचर जब स्कूल आ रहा होता है अच्छा थॉट होता है, मैं आज जाएंगे आज क्लास नहीं पढ़ाएंगे, ऐसा मुझे देखो ना आई 53 मैं अपने आप को मानते ही नहीं, आई फील जस्ट 23 विद 30 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, थॉट चेंज करो ना। मैंने कहा किसी से, अरे मैंने कहा तुम्हारी उम्र में देखता हूँ मेरे तो जोश था, जमीन में पैर मारते पानी निकल आए, ऐसा बोलते थे, इतने उत्साह से भरे होते थे स्कूल आते थे 23 इयर्स में, मैं अभी से थके हुए लगते, क्यों ऐसा क्यों, तुमने बर्डन लिया हुआ है, तुमने अपने काम को अपने एजुकेशन को अपने टीचर को बोझ समझ के किया हुआ। मुझे मजा आता है काम करने में, मैं एंजॉय करता हूँ अपने काम, तो जब अपने काम को एंजॉय करने लगेंगे अच्छे टीचर बनेंगे, ठीक है। एक टॉपिक कंप्लीट हुआ हमारा, टीचर सीख लेते हैं वो बहुत जल्दी से अपने सब्जेक्ट में बच्चों के साथ आगे बढ़ जाते हैं। रिलेट करने का मतलब क्या है, सिर्फ थॉट से नहीं, आप बुक मत पढ़ाइए। बहुत सारे टीचर्स होते हैं क्लास में जाते हैं हिंदी पढ़ा रहे हैं, तो बच्चे से कहा तुम पढ़ो, बच्चा पढ़ रहा है पूरी क्लास सुन रही है, टीचर पैसिव नहीं। स्टोरी टेलिंग इज एन आर्ट, कहानी कहना, कथ्य कहना आर्ट होती है। बहुत सारे मंच पे लोग बोलते हैं, आपको लगता नहीं कि लोग बोलते रहे और हम सुनते रहे, ऐसा थॉट आता ना कई बार, बहुत अच्छा बोल रहे, बोलते रहे और हम सुनते रहे बस मजा आ रहा। टीचर को उस तरफ ध्यान देना होता है, मैंने अभी कहा बार बार कहूंगा अभी 2 दिन में कि
मैं ब्लेस्ड हूं, मैंने बहुत अच्छे लोगों के साथ काम किया। एक हमारी छोटी क्लास में टीचर पढ़ाती थी हमारे साथ, वो इतनी अच्छी स्टोरी टेलर थी, वो बच्चों को बताती थी, बच्चे बादल आ गए, वैसे तो बादल आ गए, पानी बरस रहा है, स्टाइल है उनका बात करने का क्लास में। सारे बच्चे लेट हो रहे हैं, बच्चों को लग रहा है बादल आ गए क्लास के अंदर, पानी बरसने लगा है। वो बताते हैं कि जंगल था, सुनसान जंगल से कुछ नहीं, साए साए की आवाज आ रही, बच्चों को लगता है साए साए की आवाज आ रही है पास से, कहीं ऐसा ना कुछ कोई जंगली जानवर आ जाए। तो दैट इज द आर्ट ऑफ टेलिंग, हाउ यू कनेक्ट योर क्लास टुवर्ड्स यू, अपनी क्लास को अपनी तरफ कैसे आकर्षित करते हैं, कैसे रिलेट करते हैं, इन पे काम करना शुरू करें। जब भी थॉट शुरू करें उसको रिलेट में लाएं। रिलेट क्या है? कंटेंट फ्रॉम अननोन टू नोन, जो बच्चे को पता है और जो नहीं पता है। पहले हम लोग बीएड में लेसन प्लान बनाते थे, तो उसमें टॉपिक आता था ये अननोन टू नोन, हमारा फॉरवर्ड थॉट है तब सो मच होते थे, अंधकार से उजाले की ओर। एजुकेशन का थॉट ही तो है हमारे लेसन प्लान में, टीचर सेटिंग में सारा सिखाया जाता है, लेकिन वो क्लासरूम में वर्क नहीं करता। लेसन प्लान में जो बीएड में सिखाया जाता है, पुराने लोगों को बीएड किया होगा, जो मैं बोल रहा हूँ बात उनको समझ आ रही होगी, नए लोगों ने शायद साइंस केवल डिग्री ली होगी, तो क्लासरूम टीचिंग की नहीं होगी उन्होंने। हमारे समय में तो एक महीने की टीचिंग होती थी बीएड की, वो रोलर वाला बोर्ड होता था, बहुत सारी चीजें लेसन प्लान इस बैग लेके, वो हम टीचर का हम जादूगर ज्यादा लगते थे। टीचर पीछे बैठते थे, वो फिर क्लास के बाद बताते थे तुमने एक सही लिखा, तुमने गलत लिखा, यहाँ बच्चों को नहीं समझ आएगा। खैर जब मैं टीचर बना, मैंने पढ़ाना शुरू किया, तो मुझे लगा लेसन प्लान के सहारे पढ़ा के कोई टीचर कभी कोर्स तो कम्प्लीट कर ही नहीं पाया, तो बेकार की चीज। लेकिन लेसन प्लान में काम किया मैंने, आना चाहिए टीचर, वो उसके हिसाब से पढ़ाए या ना पढ़ाए वो एक अलग विषय है। स्कूल में हम बाउंडेड होते हैं सिलेबस कंप्लीशन के साथ, एग्जामिनेशन के साथ, बहुत सारी चीजें, तो वहां पर लेसन प्लान से पढ़ाएंगे तो हम पूरे साल शायद हम दो टॉपिक कंप्लीट कर पाएंगे शायद। इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए क्लास शुरू करें। तो जैसे जो मेरे साथ घटित हुआ था वो मैं आपको बता रहा हूँ, ये चुटकुला नहीं है, सत्य है। मैं कानपुर में डीवी कॉलेज में टीचर ट्रेनिंग किया हुआ, तो हमें बताया गया था कि बच्चों से पूछो पहले कुछ पढ़ाना है। तो एक बच्चा शायद फरवरी की टाइम और क्लास होगी, बच्चा आगे स्वेटर पहन के बैठा हुआ था, मुझे उसमें कूल पढ़ाना था, कूल का टॉपिक था साइंस में कहीं, तो मैंने उससे पूछा। तो टीचर ने कहा था ऐसे पूछना भाई कि कैसा है तुम्हारा ये स्वेटर, किस चीज का बना हुआ है। बच्चा बताएगा कूल का बना हुआ है, तो तुम बताना भाई कूल कहाँ से मिलती है। बताएंगे भेड़ से मिलती है, भेड़ कहाँ पाई जाती है, कश्मीर में पाई जाती है, ऐसे वह था आगे बढ़ता है, ऐसे सिखाते हैं। मैं तो बिल्कुल बताया, एंथुसियास्टिक उस समय तो बहुत ही जोश था मुझे, और मैं आपको बता चुका हूँ बॉन्ड टीचर, मेरे पिताजी टीचर थे, मुझे टीचर बनना था, तो मेरे को कोई कॉन्सेप्ट में मतलब क्लैरिटी हमेशा रही, ये काम करना है काम नहीं करना है, क्लैरिटी मतलब हमेशा रही, कभी कंफ्यूजन वाले एक मैं, और अपनी किसी बात के लिए कभी किसी को दोषी नहीं ठहरा था कि मेरे साथ ऐसा हो गया तुम मेरी वजह से, ना मेरी वजह से, मैं जो मतलब सारे जो भी कमियां हैं सब मिली, तो उन उसी जोश में थे, अपना सम्मान बनाया, सारा अच्छा अच्छा लिखा, सब पढ़ लिया, पहुंचे क्लास में, पूछा भाई हाँ सही हम स्वेटर बना तुमने, इसका बना हुआ है ये पापा के पुराने स्वेटर से, पापा के पुराने स्वेटर से पढ़ा लो है ना, जवाब कैसे करोगे उसको, आपने बताया भाई ऊन से बना है, ऊन आएगी जवाब, तो जब ऊन जवाब नहीं आएगा तो आप थर पढ़ा लेंगे अपना आगे, आप थर रुक गया ना भाई। तो ऐसी बहुत सारी चीजें आप देखेंगे। एक दिन इलेक्ट्रिसिटी पढ़ानी है क्लास में, क्लास में गए पर इलेक्ट्रिसिटी पढ़ानी है, बच्चों से पूछेंगे फिर आप बिजली का तुम्हारे घर में कैसे पढ़ते हो शाम को, तो कहेगा बिजली जलाते हैं, मतलब बल्ब जलाते हैं पढ़ते हैं, उसने कहा नहीं ना लाइट में, मतलब कैसे पढ़ते हो सर शाम को तो लाइट आती ही कहाँ है, लैंप साफ करते हैं शीशे मुटी लगती है, एक दिन हमारी बहन की एक दिन हमारी, एक दिन हम साफ करते हैं एक दिन हमारी बहन साफ करती है, शाम को सारी लैंप लगती है और लांटे भी पड़ते हैं सर।
जो बिजली कहाँ से आती है? तो मेरे मामा के घर से। एक नया थॉट है, ये हमारा वाला नहीं है। जो बिजली कहाँ से आती है? मेरे मामा के घर से। अच्छा, तेरे मामा बिजली बोर्ड में? नहीं, जब डैड चली जाती है ना, पापा कहते हैं सालों में बिजली बढ़ा दी थी। मामा के घर से। ऐसे वेरियस थॉट्स हैं, यू कांट स्टार्ट विद द प्रॉपर रिक्वेस्ट नॉलेज। जो आपको प्री नॉलेज है उसके साथ आप कभी क्लास शुरू नहीं कर पाएंगे। तो लेसन प्लान की जो समस्या है वो इस तरह से रहेगी, हमेशा रहेगी। लेकिन जब कभी क्लास शुरू करें